आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कप सिरप। पहला जो कप सिरप है जिसका ब्रांड है एसिपाइल, ये भी कप के लिए यूज़ होता है। सही, एसिपाइलिन्स, पिपराजीन्स एंड डाइपिनहाइड्रामीन्स ये इसका फार्मूला है। ये कप्स एंड कोल्ड ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होता है। ये हमारे पास जो है तूतिसिया है, ये फिज़िकल जो है एक्शन करता है। ये भी कप के लिए यूज़ होता है, खासकर प्रोडक्टिव कप के लिए जिसके साथ कोई स्प्यूटम होता है कप के साथ। ये भी ब्रो किसान है, ये भी जो है कप के लिए यूज़ होता है लेकिन ये बड़ों के लिए यूज़ होता है। ये भी जो है प्रोडक्टिव कप के लिए यूज़ होता है ब्रोनिक्स, लेकिन ये छोटे बच्चों के लिए यूज़ होता है। ये एक्सपेक्टोरेंट है जो प्रोडक्टिव कप के लिए यूज़ होता है। ये भी छोटे बच्चों के कप के लिए यूज़ होता है लेकिन ये ड्राई कप के लिए यूज़ होता है, इसके एंटीट्यूसियो कहते हैं। और जो प्रोडक्टिव कप के लिए यूज़ होता है इसके एक्सपेक्टोरेंट कहते हैं। ये पल्मोनाल है, ये भी जो है कप के लिए यूज़ होता है। सही, ये दोनों के लिए आप यूज़ करते हैं, ड्राई कप के लिए और प्रोडक्टिव कप के लिए। सही, ये एज ए ब्रोंकोडाइलेटर भी काम करता है। ये प्रोस्पान भी जो है ये कप के लिए यूज़ होता है। सही, ये अल्कोहल फ्री एंड शुगर फ्री है, नो कलरिंग है इसमें। ये भी कप के लिए यूज़ होता है। ये कोसोम, ये भी कप के लिए यूज़ होता है फॉर ड्राई कपिंग। ये भी जो है एंटीट्यूसियो में आता है। ये भी कफ कोल एलेक्सर है जो कि फ्लो कफ एंड कोल्ड फीवर चारों के लिए यूज़ होता है। ये भी कप के लिए यूज़ होता है हाइड्रालिन, लेकिन ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए यूज़ होता है। ये शुगर फ्री है, इसमें शुगर फ्री भी आता है और शुगर वाले भी आता है जिसमें शुगर इंक्लूड होता है। ये सेरोलिन है, ये भी कफ के लिए यूज़ होता है। ये भी कार्बेक्स है जो कि बच्चों के लिए खासकर यूज़ होता है। ये भी कप के लिए यूज़ होता है फॉर चिल्ड्रन।